दीपक सिंह। ईयर का एक सिम्टम डिजीज भी बोल सकते हैं, कॉम्प्लिकेशन भी कह सकते हैं। टिनिटस, टिनाइटस एक ही वर्ड है, बोलने पे फर्क है इसे, जिसका मतलब होता है अबनॉर्मल साउंड डेवलप इन या सेंसेशन डेवलप इन ईयर। ईयर में अबनॉर्मल साउंड जैसा अपीयरेंस आना, अलग अलग तरह का, डिफरेंट टाइप्स का, अलग अलग वेराइटीज का। कभी ऐसा लगता है कि घंटी बज रहा हो, कभी बज रहा हो, कभी लग रहा हो कि झिंगुर का आवाज़ हो, कभी मच्छर का आवाज़ हो, कभी किस तरह का। यानी अबनॉर्मल साउंड अपीयरेंस इन ईयर। या तो वह है भी नहीं, जो सब्सटेंस है वह नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर अनुभव होती है। ज़्यादातर ही होता है, ज़्यादा केस में ही होता है। तो टिनिटस इज मीनिंग इज abnormal sound develop in ear known as tinnitus। मतलब कि इसमें डेवलप होता है। अब बात चलते हैं कि कैसे डेवलप होता है, कहाँ डेवलप होता है। तो टिनिटस एक abnormal कंडीशन है जो फीलिंग होती है, वह साउंड फीलिंग होती है, और ये फीलिंग कौन करता है? नर्व। तो ये है क्या, देख लेते हैं। जैसे जानते हैं कि पिन्ना है, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन जो एक्सटर्नल ईयर का पार्ट हो गई, मिडिल ईयर ऑस्किल, मैलस इंकसिस्टेंस बोन, ऑस्ट्रिचियन ट्यूब मिडिल ईयर हो गया, इंटरनल ईयर सेमी सर्कुलर कैनाल, कॉक्लिया, सेंसरी न्यूरॉन सेल्स, ऑर्गन ऑफ कॉर्टी एंड वेस्टिबुलोकोक्लियर न्यूरॉन्स जो ब्रेन तक जाती है। ये इसमें आखिर कौन सा ऐसा सब पार्ट है जिसके कारण, या कौन सा ऐसे कंडीशन होती है जिसकी वजह से हमें अबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहला, कोई फॉरेन बॉडी अगर अंदर चला जाता है, कहाँ? कैनाल में, जैसे एंट या कोई माले मॉस्किटो ही है, तो ये सब जगह तो चलो फॉरेन बॉडी, इस सब के कारण भी क्या होता है कि अबनॉर्मल साउंड अपीयरेंस आता है। कुछ चलते हुए अपीयरेंस सेंसेशन होता है। तो फॉरेन बॉडी पहला हो गया। दूसरा, वैक्स, अगर यहाँ वैक्स बना उसकी वजह से भी टिनिटस होता है। अगला, ओटाइटिस एक्सटर्ना, अगर इसमें किसी तरह का इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन होती है, खास करके फंगस इन्फेक्शन, वायरस इन्फेक्शन, तब भी टिनिटस होता है। नेक्स्ट, एलर्जी का इन्फेक्शन, उसकी वजह से भी यहाँ पर अबनॉर्मल साउंड आता है। नेक्स्ट, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में डिजॉर्डर्स, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में अगर स्क्लेरोसिस हो जाता है, जो कि आपको हम पिछले वीडियो में बताए थे, या फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में परफोरेशन होता है, तभी यहाँ पर टिनिटस आता है इसमें। नेक्स्ट, ईयर ऑस्किल का डिजॉर्डर्स, ईयर ऑस्किल जानते हैं, इसमें साइनोवियल जॉइंट होता है। अगर इसमें किसी भी तरह का डिजॉर्डर्स होगी तब भी यहाँ पर अबनॉर्मल साउंड यहाँ पर सुनाई पड़ता है। इसके कारण भी अबनॉर्मल सेंसेशन आता है। नेक्स्ट, स्टैप्स फुट पैड में ऑटो स्क्लेरोसिस हो जाना, इसके कारण भी क्या होता है? टिनिटस होती है। नेक्स्ट, इंडोलिम्फ और पेरीलिम्फ का अनबैलेंस हो जाना, या फिर मेनियर्स डिजीज। मेनियर्स डिजीज, जब इंडोलिम्फ सेमी सर्कुलर कैनाल में मेम्ब्रेन को रप्चर करके चला जाएगा, तब भी वहाँ पर टिनिटस होती है, क्योंकि मेनियर्स डिजीज का बहुत स्पेसिफिक सिम्टम है टिनिटस, जिसमें अबनॉर्मल कान में सुनाई पड़ते रहता है आवाज़। उसके बाद ऑर्गन ऑफ कॉर्टी, इंडोलिम्फ की गड़बड़ी से टिनिटस होती है। ऑटोलिथ, इसमें अगर कोई क्रिस्टल फॉर्मेशन होता है तब भी टिनिटस होती है। और अगर अकॉस्टिक न्यूरोमा, तो इस कंडीशन में भी टिनिटस होता है। और एक होता है साइकोलॉजिकल, जो है नहीं फिर भी सुनाई पड़ता है, वह कई कंडीशन में मिलेगा आपको। जो ईयर का डिजॉर्डर नहीं है, वह एक ब्रेन का डिजॉर्डर्स है, जिसमें पेशेंट को अबनॉर्मल फीलिंग होते रहता है। क्यों? वो साइकोलॉजिकल डिजॉर्डर्स है। या तो लॉन्ग ड्यूरेशन तक किसी ऐसे साउंड का जिक्र रहते हैं, तब भी उसको वह अनुभव होते रहता है,
ऐसा फीलिंग होते रहता है ब्रेन में। तो टिंटस एक हो गया आपको ऑब्जेक्टिव, एक हो गया सब्जेक्टिव, एक हो गया साइकोलॉजिकल। अब ऑब्जेक्टिव क्या हो गई कि जब यहाँ पे कोई ना कोई सब्सटेंस की वजह से, सब्जेक्टिव क्या हो गई कि या तो टिम्पैनिक बैन की वजह से या किसी प्रॉब्लम से, इसकी वजह से। एक साइकोलॉजिकल जो कहीं दिक्कत नहीं है ईयर में, कितना भी देख लीजिए ईयर में कहीं प्रॉब्लम नहीं, बार बार पेशेंट कहता है कुछ चल रहा है कुछ चल रहा है, जब भी देखिएगा तो कुछ बोल रहा है पेशेंट, ऐसा पेशेंट अनुभव करता है। इस तरह का पेशेंट होता है कि उसको ऐसा लगता है कि यहाँ कुछ मूव कर रहा है, बार उसको क्या करता है ईयर में कुछ ना कुछ क्या करता है लेके जाता है। ऐसा पेशेंट साइकोलॉजिकल होता है। तो उसको ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ मूव कर रहा है, एनी टाइम कुछ ना कुछ मूव कर रही है। कभी कभी तो हेयर जो होता है ना, हेयर वो अभी कभी कभी जो हेयर होता है यहाँ का हेयर इधर की तरफ बेंड कर जाता है, तो कभी कभी इसके कारण भी उसको अनुभव होता है कुछ ना कुछ मूव कर रहा है ना, कुछ साउंड अनुभव कर रही है। तो इस तरह के कंडीशन को हम लोग टिंटस बोलते हैं। तो टिंटस में समझ में आ गया कि ईयर के डिजॉर्डर्स से भी हमें वह अबनॉर्मल साउंड फीलिंग होती है, और ब्रेन के कारण भी, ब्रेन में ऐसा लग रहा हो, न्यूरोलॉजिकल डिजॉर्डर्स, इसके कारण भी साउंड अपीयरेंस आता है। जैसे कभी कभी घंटी का आवाज़ भी कभी कभी पेशेंट को आता है, कभी कभी कुकुराहट का आवाज़ आता है, या जैसे ट्रेन का आवाज़ जो कू होता है उस तरह से आवाज़ बहुत लोगों का आते रहता है। तो ये सब ब्रेन डिजॉर्डर्स की डिजीज में आती है, जिसमें आपको ज़्यादातर साइकोलॉजिकल डिजीज में मैक्सिमम मिल जाता है इसमें। ये था टिंटस। सिम्टम में आप समझ गए कि खुद एक सिम्टम है, ये एक सेल्फ सिम्टम आता है। नेक्स्ट आता है इसका साइन। ये आप किसी चीज़ से आप पता नहीं लगा सकते हो, टिंटस के बारे में नहीं देख सकते हो कि टिंटस किस वजह से डेवलप हुई है। वह ये तो नर्व का प्रॉब्लम आ गई ना, वह उस चीज़ को फीलिंग कर रहा है, उसको सेंसेशन कर रहा है, इसलिए ये आप इसको पता नहीं लगा पाएंगे कि किस वजह से हो रही है। कॉम्प्लिकेशन, पेशेंट इसमें क्या होता है इरिटेट हो जाती है, साइकोलॉजिकल इरिटेट हो जाती है, बार बार इस चीज़ को जब फीलिंग करता था वो इरिटेशन हो जाता है पेशेंट। और इस चीज़ से क्या होता है ना कि वो साइकोलॉजिकल डिप्रेस भी हो जाता है बहुत सारे, और वो लगता है कि वो ठीक होगा नहीं, और कई लोग तो फिर अनदेखा कर देते हैं फिर लास्ट में जा कर के। इस तरह का पेशेंट टिंटस से मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं इन्वेस्टिगेशन, कैसे पता लगाएंगे कि यह पेशेंट टिंटस का है। तो इसके लिए हम लोग देख सकते हैं, अगर कोई फॉरेन बॉडी हो, ऐसा नहीं कि डिजीज है तो पता लगा सकते हैं, उसके लिए क्या ऑटोस्कोप से देख सकते हैं। तो यहाँ तक कोई डिजीज वगैरह होगा तो पता लगा लेंगे हम लोग, मिल जाएगी। अगर इसके अंदर का डिजीज होगा तो हम लोग सीटी स्कैन से देख सकते हैं, और न्यूरोलॉजिकल डिजीज होगा तो ब्रेन का सीटी स्कैन से लोग पता लगा सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि टिंटस का पता नहीं चल पाता है। नेक्स्ट आते हैं फिर हम लोग ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट करने के लिए क्या करेंगे कि अगर इसके पहले फॉरेन बॉडी अगर आ रही है, बाय द वे कोई फॉरेन बॉडी, कभी कभी क्या होता है कि नहीं भी रहता है तो भी इसमें कुछ ऐसा डस्ट पार्टिकल चिपक जाता है, पता नहीं चलता है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि पेशेंट को एक बार तो कम से कम ईयर वॉश कर ही देते हैं। कैसे वॉश कर देते हैं, थोड़ा सा हम लोग डाइल्यूटेड हाइड्रोजन पेरोक्साइड डाल करके, और उसको तुरंत जो होता है सिरिंज से क्या करते हैं उसको हम लोग वॉश कर देते हैं। तो ईयर वॉश कम से कम एक बार करके देख लेते हैं। अगर वैक्स है तो वैक्स को रिमूव कर देंगे, कोई फॉरेन बॉडी है तो रिमूव कर देंगे। फॉरेन बॉडी निकालने का बहुत अच्छा तरीका है, उसको आप लोग क्या कर सकते हैं, जो डिस्टिल वाटर या स्टेलाइज वाटर उनको चूज करके हम लोग निकाल सकते हैं। तो ये हम लोग क्या करते हैं कि पहला काम तो कर लेते हैं पेशेंट को, जब भी ऐसा मरीज आता है तो एक बार लोग वॉश कर ही देते हैं, याद रखिएगा कर ही देना है इस चीज़ को। बाकी बातें जैसा रिपोर्ट आएगी उसके अनुसार हम लोग पेशेंट को ट्रीटमेंट करते हैं। इसमें क्या करते हैं, पेशेंट को सोडियम कम देंगे, कैल्शियम का अमाउंट कम देते हैं, थोड़ा डिक्रीज कर देते हैं। कैल्शियम अगर ज़्यादा कैल्शियम देंगे तो टिंटस बढ़ती है, इसलिए क्या करेंगे पेशेंट को कैल्शियम डाइट की डिक्रीज कर देंगे। सोडियम कम करते हैं, पोटासियम का अमाउंट बढ़ा देते हैं पेशेंट को। इसके बाद वाटर वगैरह नॉर्मल देते हैं पेशेंट को। डायबिटिक ड्रग्स हम लोग पेशेंट को देते हैं, पेशेंट को चलाते हैं हम लोग। और इस तरह से पेशेंट को बोलते हैं कि ज़्यादा देर तक सोने के लिए नहीं बोलते हैं, ज़्यादा अगर पेशेंट टिंटस के लिए बहुत अच्छा मैनेजमेंट है कि सोने के लिए अवॉइड करते हैं पेशेंट को। इसके लिए हम होम्योपैथी मेडिसिन क्या करते हैं, नेक्टामिल दे सकते हैं, थ्रूजा दे सकते हैं, साइलेसिया देते हैं। ये सब मेडिसिन से हम लोग पेशेंट को ठीक कर देते हैं, बेस्ट मेडिसिन आता है। बाकी देख दीजिए नेक्स्ट डे। थैंक्स।